ये है दुनिया का सबसे खतरनाक और सबसे आसान काम, जहां काम करने की सैलरी 40 लाख रुपए से भी ज्यादा होती है। लेकिन यहां इतनी ज्यादा सैलरी मिलने के बाद भी लोग यहां काम करने से कतराते हैं। लेकिन क्यों? दरअसल इस टावर को लाइट हाउस कहा जाता है, जो हजारों किलोमीटर समंदर के बीच में होते हैं। यहां पर रहने वाले कर्मचारियों को केवल रात में आने वाले शिप को रास्ता दिखाना होता है, ताकि वो किसी आइसबर्ग से टकराकर कोई हादसा ना हो जाए। इतने खतरनाक जगह में आपको अकेला रहना पड़ता है, वो भी समंदर के बीचों बीच, जहां तूफान काफी खतरनाक होता है।